वेलकम तुसीं देख लो देसी गुजर जो कि उम्मीद करा सब भैन भरा ठीक होगा। तो मैं भी अलहमदुलिल्लाह ठीक ठाक है जनाब। अज का व्लॉग का आगाज़ करने तुसीं देख लो कि मैं बाहर खलोते हैं। इंशाल्लाह अज जो व्लॉग है इंशाल्लाह नाइट के विच है, बॉनफायर नाइट है जनाब। अज यूके दे विच शफील्ड दे विच अज मनाई जा रही है। तो असीं जनाब उत्थे चलने नाले तुहानूं भैन भरावां नूं विखाने आ कि बॉनफायर नाइट की हुंदी है, क्यों शुरू हुई है या किहड़ा इन्हां दा त्यौहार है, किस तरह मनाते हैं। तो सारा कुछ तुहानूं शेयर करांगे कि केह चीज़ है बॉनफायर नाइट के है। अगे जाके तुहानूं हर चीज़ इंशाल्लाह विखाने नाले विखाने भी ते तुहानूं दस्सांगे भी कि केह चीज़ है। इस तरह तुहानूं दस्सिया अज असीं बॉनफायर नाइट मनाउण वास्ते आए हां शफील्ड दे विच। इह एरिया जनाब चेक करो, मैं कैमरामैन नूं कहांगा चेक करावे। इह पिछे एक पहाड़ी है, इत्थे अंदर भी है, अंदर शो वगैरह है नहीं, लेकिन असीं अंदर नहीं जावांगे, असीं बाहर ही खलोगे क्योंकि बाहर खलो के ज़्यादा जिहड़ा ना मज़ा आंदा है। ते असीं डिसाइड कीता कि असीं जनाब बाहर खलो के बॉनफायर नाइट वेखांगे, नाले तुहानूं दोस्तां नूं विखावांगे। बॉनफायर नाइट बेसिक एक बंदा सी गाय फोक्स, उन्हें जनाब इस तरह किया कि उन्हें एक प्लान किया कि जी यूके की पार्लीमेंट है लंदन उन्हें जो बेसमेंट है ना वो सारा बरूद ला के बंब वगैरह ला के उन्हें तबाह करने की कोशिश की थी। इन्होंने फिर पता चल गया सी, इन्होंने पोड़ के तो फिर सजा नवंबर वाले दिहाड़े उन्होंने सजा दी गई थी, क्योंकि वो फिर उन्होंने उस सले जो थले बेसमेंट से जिथे उन्हें सारा प्लान किया धमाका करने वास्ते। तो उन्हें जनाब 5 नवंबर वाले दिन उन्होंने उत्थे जनाब उन्हें फिर साड़िया सी, अग ला के उन्होंने उत्थे उन्होंने सजा मौत दी गई थी साड़ के। तो फिर ये सारे बंदे हर साल फिर मनाते हैं जश्न, क्योंकि असीं अपना मुल्क नूं सेव किया, पार्लीमेंट सेव किया बड़ी बहुत ही वड्डे हमले तों। तो उस खुशी के फिर जनाब इन्हां बॉनफायर नाइट मनाते हैं। वो हर तरीक उन्होंने हर साल दौड़ाती है, तो बंदे फिर जिस तरह वेखते हैं इंजॉय करते हैं। असीं तुहानूं आवांगे, तुसीं भी इंजॉय करोगे। बेसिकली बॉनफायर नाइट है मेरे इलम के मुताबिक या जो मैं स्टडी किया उसके मुताबिक क्या है। तुसीं देख सकते हो जनाब इत्थे बहुत ज़्यादा बंदे इकट्ठे हुए हैं। उत्थे अगे अंदर शो हो रहा है, ਉਹਦੇ ਵਿੱਚ ਜਿਹੜੇ ਨੇ म्यूजिक वगैरह चल रहा है, ਉਹਦੇ ਵਿੱਚ बहुत ज़्यादा रश है। ਅਸੀਂ ਉੱਥੇ नहीं गए क्योंकि ਅਸੀਂ ਉੱਪਰ एक पहाड़ी के उपर खलोते हैं। ਇੱਥੋਂ इंशाल्लाह सारा व्यू वेखांगे। ਇੱਥੇ हर चीज़ नज़र आती, चेक करो बहुत ज़्यादा बंदे ने ਉਹਦੇ ਵਿੱਚ। इंग्लिश ਜਿਹੜਾ ना इवेंट हो रहा ਉਹਦੇ ਵਿੱਚ। ਤੇ ਅਸੀਂ ਇਹ ਸਾਰੇ पहाड़ी के उपर खड़े हाँ। पहाड़ी तो भी बहुत ज़्यादा बंदे ने, तो इतों काफ़ी व्यू नज़र आता है। इतों असीं वेख के खलो गए तो सारा व्यू वेखांगे, तो नाले तुहानूं भैणां भरावां नूं सारा शेयर करांगे इतों की नज़र आता है। बहुत ज़्यादा बंदे ने, सर्दी भी बहुत ज़्यादा है, तो काफ़ी तादाद जोड़े बंदे ने वो इत्थे आए हैं जनाब वेखण वास्ते बॉनफायर नाइट इंजॉय करने वास्ते। सारे इत्थे इकट्ठे हुए हैं। अज राती इन्हां और थोड़ी देर तक इत्थे बॉनफायर नाइट वास्ते सारा उन्हां जिन्ना भी है करना सैलीब्रेट करना इत्थों सारा इंशाल्लाह असीं तुहानूं विखावांगे, आपूं भी वेखांगे ते नाल तुहानूं भैणां भरावां नूं विखावांगे इत्थों सारा। खुदरू चलाई ने गोले सा की धोखा दे गए असां उधर तकने सा वे ना कि आखो फिर चलाओ फिर I like it. Ooh. Oh, wow. मेहंदी पहुंच आई, मेहंदी तुझे नहीं मेहंदी है पापा। ओए ओए बूम विद वो तो की पापा सिरा आई कैन सी नो तो पूछन कौन लगे है। यार वो नाइस पापा। Look at Raisy. Wow. Nobody asked you. Very nice. Yes. Did you bring music?
लगे ये लगे मारा निवे निवे आगे चढ़ा आजादी उम्र की शादी दे कीते सन ते परफान ने टेस्ला डांस शुरू करा दिता सन लेट मामा से डिलीवरी लैके लेट आया ना Oh, nice. You like food? Oh, very nice. Can I keep the ashes from there? I don't know. Huh? Keep the ashes later. Took it now. You see what's... He always said, watch me river gone. This is amazing.
It's raining. Thank you watching everybody. ਲੋ ਜਨਾਬ ਜਿਸ ਤਰ੍ਹਾਂ ਕਿ ਭੈਣ ਭਰਾ ਤੁਹਾਨੂੰ ਦੱਸਿਆ ਸੀ ਕਿ ਅਸੀਂ ਜਨਾਬ ਬੰਫਾਇਰ ਨਾਈਟ ਉੱਪਰ ਆਏ ਸਾਂ ਤੁਸੀਂ ਦੇਖੀਏ ਸਾਰੀ ਜਿੰਨਾ ਵੀ ਤੁਹਾਨੂੰ ਵਿਖਾਇਆ ਬੰਫਾਇਰ ਜਿੰਨੇ ਵੀ ਆਤਿਸ਼ਬਾਜ਼ੀ ਕੀਤੀ ਹੈ ਜੋ ਕੁਛ ਵੀ ਕੀਤਾ ਤੁਹਾਨੂੰ ਸਾਰਾ ਵਿਖਾਇਆ ਉਮੀਦ ਕਰਨਾ ਤੁਹਾਨੂੰ ਪਸੰਦ ਆਇਆ ਹੋਵੇਗਾ ਸਾਡੇ ਨਾਲ ਕਾਫੀ ਪਲਟੂਨ ਆਈ ਹੈ ਜਾਨ ਸਾਹਿਬ ਵੀ ਆਏ ਨੇ ਅਦੀਬ ਵੀ ਆਈ ਹੈ ਅਫਗਾਨ ਵੀ ਆਇਆ ਜਮਸ਼ੇਦ ਸਾਹਿਬ ਵੀ ਆਏ ਨੇ ਹੋਰ ਵੀ ਕਾਫੀ ਬੰਦੇ ਆਏ ਨੇ ਬਹੁਤ ਜ਼ਿਆਦਾ ਰਸ਼ ਹੈ ਜਿਸ ਤਰ੍ਹਾਂ ਤੁਸੀਂ ਪਿੱਛੇ ਦੇਖ ਸਕਦੇ ਹੋ ਜੀ ਮੇਰੀਆਂ ਭੈਣੋ ਤੇ ਮੇਰੇ ਭਰਾਓ ਜਿਸ ਤਰ੍ਹਾਂ ਕਿ ਤੁਹਾਨੂੰ ਅੱਜ ਵਿਖਾਇਆ ਅੱਜ ਬੰਫਾਇਰ ਨਾਈਟ ਸੀ ਉਮੀਦ ਕਰਨਾ ਤੁਸੀਂ ਸਾਰਿਆਂ ਨੇ ਬਹੁਤ ਹੀ ਇੰਜੋਏ ਕੀਤਾ ਹੋਣਾ ਹੈ ਅਸੀਂ ਵੀ ਬਹੁਤ ਜ਼ਿਆਦਾ ਇੰਜੋਏ ਕੀਤਾ ਯਕੀਨ ਮੰਨੋ ਸਰਦੀ ਬਹੁਤ ਜ਼ਿਆਦਾ ਸੀ ਤੇ ਇੰਜੋਏ ਵੀ ਬਹੁਤ ਜ਼ਿਆਦਾ ਕੀਤਾ ਹੈ ਉਮੀਦ ਕਰਨਾ ਅੱਜ ਦਾ ਵਲੌਗ ਤੁਹਾਨੂੰ ਮੇਰਾ ਪਸੰਦ ਆਇਆ ਹੋਵੇਗਾ ਇਨਸ਼ਾਅੱਲਾ ਮਿਲਾਂਗੇ ਤੁਹਾਡਾ ਨੈਕਸਟ ਵਲੌਗ ਦੇ ਨਾਲ ਉਨੀ ਦੇਰ ਵਿੱਚ ਦੇਸੀ ਗੁਜਰਨ ਤੋਂ ਇਜਾਜ਼ਤ ਅੱਲਾ ਹਾਫਿਜ਼